टेंशन टाइट, दिस इज हाइट। यहाँ फोन पे बॉस सुना रहा है, यहाँ घर में बीवी सुना रही। शुरुआत आपने की है डरते डरते। ये तो हम बहुत अच्छे हैं डरते डरते। हमारी जगह वरना कोई दूसरी होती ना तो 5000 का सूट लेके दम लेती थी डरते डरते। हाँ चिड़िया रीटा, मैं तुम्हारा पति हूँ, कोई क्रेडिट कार्ड नहीं हूँ जिसे तुम जो भी चाहो खरीदो। और शादी कोई वर्कशॉप नहीं है जिसमें पति वर्क करे और पत्नी शॉप। चिड़िया रीटा, मैं एक प्राइवेट कंपनी में जॉब करता हूँ, तो बिजनेस टाइकून नहीं हूँ। मैं कपी नारायण हूँ, कपी अंबानी नहीं। वो तो हम कल ही समझ गए थे शॉपिंग करते समय डरते डरते। चिड़िया रीटा, ज्यादा हो रहा बता रहा हूँ। तुम्हारे चक्कर में मुझे बॉस ने कितना सुना है पता है? कि दिवाली के टाइम में तुम क्या ऑफिस का काम छोड़ के बीवी को शॉपिंग करा रहे हो? दिवाली के टाइम में तुम ऑफिस का काम छोड़कर बीवी को शॉपिंग करा रहे हो? चिड़िया रीटा, ज्यादा हो रहा है, मैं बता रहा हूँ। तुम्हारे चक्कर में मुझे चिड़िया रीटा, ज्यादा हो रहा है, मैं बता रहा हूँ। तुम्हारे चक्कर में मुझे बॉस ने कितना सुना है पता है? कि दिवाली के टाइम पे तुम ऑफिस का काम छोड़ के बीवी को शॉपिंग करा रहे हो। बताओ, ये कोई बात हुई? हाँ तो और दुनिया के कोई इकलौते पति नहीं है जो अपनी पत्नी को शॉपिंग करा रहे हैं। सारे पति अपनी पत्नियों को शॉपिंग करवाते डरते डरते। और दिवाली सिर्फ ऑफिस में ही नहीं बल्कि घर में भी मनाई जाती है। हाँ तुम पत्नियों को समझाना मुश्किल है नहीं, नामुमकिन है। लाइफ इज अ नाइफ।